फ्रेंड्स, वेलकम टू दी चैनल ट्रैवल गो। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जानकारी लेकर आई हूँ चंद्रताल झील के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन पर क्लिक ज़रूर करें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी कोई फेवरेट वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, चंद्रताल हिमाचल प्रदेश की एक आकर्षक झील है जो लाहौल स्पीति जिले के अंतर्गत समुद्र तल से 4250 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इस झील का आकार अर्ध चांद की तरह है, इसलिए इसका नाम चंद्रताल पड़ा, यानी चांद की झील। यह एक साफ पानी की झील है जिसका पानी शीशे की तरह चमकता है और पूरी तरह प्रदूषण मुक्त है। माना जाता है कि झील का यह क्षेत्र कभी स्पीति और कुल्लू जाने वाले तिब्बत और लद्दाखी व्यापारियों का महत्वपूर्ण स्थल हुआ करता था, लेकिन अब यह झील पूरे विश्व को अपनी ओर आकर्षक करती है। अगर आप रोमांच का शौक रखते हैं तो यहाँ किसी भी समय आ सकते हैं। वैसे यहाँ आने का सही समय जून से अक्टूबर तक का माना जाता है। यहाँ सर्दियों के दौरान मौसम काफ़ी प्रतिकूल हो जाता है और बर्फीले तूफान का खतरा रहता है। सितंबर महीने के दौरान झील की खूबसूरती दुगनी हो जाती है। आप इस दौरान यहाँ आ सकते हैं। चंद्रताल की यात्रा कई मायनों में आपके लिए खास हो सकती है। यह एक आकर्षक झील है जिसका चमचमाता पानी पर्यटकों को काफ़ी ज़्यादा आनंदित और रोमांचित करता है। यह झील पहाड़ियों और बर्फीली चोटियों से घिरी है जो आपको काफ़ी ज़्यादा उत्साहित करने का काम करेगी। इसके अलावा चंद्रताल लेक साहसिक ट्रैकिंग के लिए भी जानी जाती है। दूर दूर से ट्रैवलर्स यहाँ ट्रैकिंग का रोमांच भरा आनंद लेने के लिए आते हैं। हेम्टा पास से चंद्रताल एक प्रसिद्ध ट्रैक है। चंद्रताल झील की खूबसूरती का आनंद लेने के अलावा आप लाहौल स्पीति के अन्य स्थानों की सैर का प्लान भी बना सकते हैं। चंद्रताल झील तक आप बाटल या कुंजुम पास से पैदल मार्ग के जरिए पहुंच सकते हैं। इसके अलावा मोटर बाइक के जरिए भी आप बाटल से यहाँ पहुंच सकते हैं। कुल्लू मनाली यहाँ का निकटवर्ती हवाई अड्डा है। रेल मार्ग के लिए आपको जोगिंद्रनगर रेलवे स्टेशन का सहारा लेना होगा। यदि आप चंद्रताल ट्रैकिंग के लिए जा रहे हैं तो अच्छी पकड़ वाले बर्फ़ और वाटरप्रूफ जूते ले जाना ना भूलें। एक अच्छी लकड़ी की छड़ी या चलने वाली छड़ी आपको ट्रैक के दौरान बर्फ़ में एक अच्छी पकड़ के देने के काम आएगी। टॉर्च, जैकेट, थर्मल वेयर, स्वेटर, होम कैप, ग्लव्स, हैवी वैलेंस जैसे चीज़ें ज़रूर रखें। ऊनी मोजे, एक छोटा तौलिया, पानी, स्नैक्स, दवाएं साथ में रखना ना भूलें। चंद्रताल झील का नाम चंद्रताल सिर्फ उसके चंद्रमा के आकार के कारण ही नहीं बल्कि इस कारण भी पड़ा है क्योंकि यह चंद्रमा को दर्शाता है। यहाँ पर पर्यटक रात में अनूठी सुंदरता को देखने के लिए इस जगह की यात्रा करते हैं। झील सुबह गहरे नीले रंग की दिखाई देती है, लेकिन शाम होने के साथ ही यह हरे रंग की दिखाई देती है और रात में काले रंग की दिखाई देती है। यहाँ के स्थानीय फूड में मोमोज, थुक्पा, बटर टी, चोंग के नाम शामिल हैं जिसका स्वाद आपको ज़रूर लेना चाहिए। इसके अलावा यहाँ की चाय नींबू, पुदीना, अदरक, शहद से गार्निश काफ़ी प्रसिद्ध है। आप चंद्रताल झील पर रुकने के लिए कैंप ले सकते हैं। दो तरह के कैंप यहाँ पर अवेलेबल होते हैं, एक छोटे और दूसरे बड़े कैंप, जिनका किराया लगभग 700 से 2000 के बीच में होता है, जिसके बीच में ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर इंक्लूडेड होता है। अपडेटेड किराया कैंप्स का आप एक बार किसी भी ट्रैवलर वेबसाइट पर जाकर प्लीज़ ज़रूर कंफर्म कर लें। फ्रेंड्स, ये थी जानकारी चंद्रताल झील के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, टेक केयर।